आज की प्यारी सुबह को देख करके मेरा मन खुद को रोक नहीं पाता और मैं अपने बाइक को ले करके निकलने का प्लान बना लेता हूँ। जब मैं घर से निकला था भाई यार, बहुत प्यारा मौसम था, लेकिन अभी जब मैं आ गया हूँ आगे तो यहाँ पे हल्की हल्की धूप आ गई है। लेकिन कोई ना, हम मौसम को एंजॉय करते हुए निकलते हैं राजभवन से होते हुए हजरतगंज की ओर और फिर हम जाएंगे नाजा और वहाँ पे हम अपने CPU को रिपेयर करवाते हैं। हम आ गए हैं लखनऊ की सबसे बड़ी कंप्यूटर मार्केट में और हम अपने CPU का ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा देते हैं।